Okay. What are the types of letters? Can anyone tell me? The types of letters discussed in the next, in the last class. There are mainly two types of letter. Many two types of. Mainly two types. Yeah? Mainly two types of letter, formal and informal. Formal and informal. Okay, informal we understood. And then informal yes, we understood. Now what yes are the ma'am. types of letters under formal letters? Formal letter, social letter, official letter. So what is the difference between official letter and business letter? Business letter is written for business purpose. Yeah, and it can be inside or outside also. It can be internal and external, but official letter? Official letter is written for the in the offices, branches, or within the organization. Any official letter is written inside the organization, and business letters can be inside and internal and external. Ma'am, I have to ask one question. Yes, ask. Ma'am, we have studied two types of letters. One is horizontal and one is vertical. No, that is a memo. Letter alag cheez hai, memo alag cheez hai. मैंने मेमो आपको इंट्रोड्यूस कर दिया था कि मेमो क्या होता है. मेमो इंटरनल कम्युनिकेशन है जो कि इमरजेंसी में लोग एक दूसरे को डालते हैं. प्लस इट ऑल्सो शेयर्स लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन विच कैन बी आइदर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल. वो अलग चीज़ है. मेमो इज समथिंग डिफरेंट. वी आर टॉकिंग अबाउट लेटर. मेमो कैन नॉट बी अ लेटर एंड अ लेटर कैन नॉट बी अ मेमो. सो देयर इज मार्क्ड देयर आर मार्क्ड डिफरेंसेस बिटवीन why is memo not a letter and how is letter not a memo, because mem formatting alag unki hoti hai. There are different formats. memo can be called as a notice. No, notice is different. Memo is given hand to hand also. Memo is given in a group or individually. Ma'am, what is the word limit of memo, ma'am? Memo should be short, like one or two paragraphs, that's it. Memos are not long, whereas the letter can be in three paragraphs. The first, the second, and the third. You have read that in the letter, the body part contains three parts. Yes, my introduction part. Yes, yes. But all this is not required in a memo. Yes, ma'am. Right. So let us continue. Yes, you can ask questions as and when you need to ask. Let us move ahead. So the last class we spoke about types of letters, the official letter. So this type of letter is written to inform offices. ये office के अंदर की बात होती है. Internal official letter can also be called internal communication, internal written communication. To inform offices, branches, subordinates of official information. Anything which is official is announced, is given, is written in an official letter. It can be procedures of the working, any event which is happening, which is going to take place, or which happened in the past, or any other information, whatever information it is written, given, and this also is vertical. It comes from top to bottom. So official letters are also formal in nature, but this kind of communication, there is upward also, नीचे से ऊपर भी जाता है. For example, हमको छुट्टी लेनी है. दिस इज ऑल्सो एन ऑफिशियल लेटर. तो हम डाल रहे हैं टू माई एच आर मैनेजर. तो इन सच कम्युनिकेशन द कम्युनिकेशन फ्लो इज डायगनल.
हर तरह से आप कम्युनिकेशन ऑफिशियल डाल सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ अ पर्सन थिंक्स ऑफ रिजाइनिंग, तो वो भी रिजाइन कर रहा है, ऑफिशियली रिजाइन कर रहा है वो. कोई लोन के लिए, कोई एडवांस के लिए बात कर रहे हैं, तो जितने भी कम्युनिकेशन हो रहे हैं ऑफिस में इंटरनली, दिस इज़ कॉल्ड ऑफिशियल लैंग्वेज लेटर, जो कि किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है. कमिंग टू सोशल लेटर, ऑफिशियल लेटर कैन नॉट बी एक्सटर्नली रिटन. नहीं, ऑफिशियल तो ऑफिस के अंदर की बात होती है ना, इंटरनल कम्युनिकेशन होता है. आपको क्या मतलब है, आप कहीं और थोड़ी रिजाइन करने के लिए जाएंगे. यू विल नॉट आस्क लीव फॉर एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन, बट यू विल आस्क लीव विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो जितनी भी चीज़ें हैं आपकी ज़रूरत की, वो आप ऑफिस के अंदर ही बात करेंगे. ऑफिशियल मतलब इट इज़ ऑफिशियल, इट मीन्स इट इज़ ऑल अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन एंड यू, विच कंसर्न्स ओनली इंटरनल मैटर्स. मैम एक्नॉलेजमेंट लेटर क्या आता है बता रहे हैं, वहाँ पर हम आए कहाँ हैं अभी. एक्नॉलेजमेंट लेटर होता है कि अगर हम, मैंने आपको कुछ भेजा है और आप हमको लेटर वापस लिख रहे हैं कि आई हैव रिसीव्ड अ लेटर, लेटर ऑफ एक्नॉलेजमेंट, यू आर कन्फर्मिंग दैट यू हैव रिसीव्ड समथिंग. ठीक है, प्लीज एक्नॉलेज रिसीव्ड, मतलब आप प्लीज लेटर लिख के बताइए कि आपको ये सामान मिल गया कि नहीं, या आपको मेरी चिट्ठी मिल गई कि नहीं, या आपका कोई डॉक्यूमेंट मिल गया कि नहीं, इसको कहते हैं एक्नॉलेजमेंट लेटर. ठीक है, so a social letter can be personal, something is happening in your locality, kuch ho raha hai to aap socially likh rahe hain. It can be, you know, not official, lekin aap, it can be a letter to the municipality ki aapke yahan kooda uthaya nahi ja raha hai aur aapke yahan bahut koi pareshani hai, koi aapko pareshan kar raha hai, koi harass kar raha hai, to fir aap letter to editor mein likh sakte hain, paper mein likh sakte hain, aap apna complaint likh sakte hain. तो दिस इज़ अ सोशल लेटर, आपका पर्सनल है, इसमें आपका ऑफिस से कोई लेना देना नहीं है, बट आपके घर में कुछ प्रॉब्लम्स हो रहा है तो आप अथॉरिटीज़ को बेशक लेटर लिख कर बता सकते हैं कि आपके यहाँ बहुत लाउड म्यूज़िक बजाया जाता है, या कोई एनी इशू जो आपके आसपास हो रहा है, या कोई स्ट्रे डॉग है, या कोई सोसाइटी से रिलेटेड एनी प्रॉब्लम, एनी सोसाइटी से अब बता रहे हैं किस किस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे कचरा बहुत दिन से पड़ा हुआ उठाया नहीं गया है, बीमारी फैल सकती है, तो आप लेटर लिख सकते हैं म्यूनिसिपैलिटी को ताकि लुक इन टू द मैटर, ताकि इसको जल्द से जल्द, एनी सोशल प्रॉब्लम, इट कैन बी नॉट ऑफिशियल बट इट कैन बी सोशल लेटर, यू आर राइटिंग दिस बट इट इज ऑफ, बट इट इज़ अ बिजनेस लेटर. तो दिस टाइप ऑफ लेटर, हाँ हाँ यस, दिस टाइप ऑफ लेटर इज रिटन टू इन्फॉर्म ऑफिसेज, ब्रांचेज, सबऑर्डिनेट्स. ये हो गया था सोशल लेटर. पर्सनल लेटर रिटन ऑन द ओकेजन ऑफ अ स्पेशल इवेंट इज नोन एज सोशल लेटर. कंग्रेचुलेटरी लेटर, कंडोलेंस लेटर भी इंक्लूडेड इसमें होता है, इन्विटेशन लेटर एक्सेट्रा आर ऑल सोशल लेटर्स. इट कैन बी पर्सनल बट इट कम्स अंडर सोशल लेटर. पर्सनल है फिर भी मतलब फॉर्मेट होगा बिजनेस लेटर वाला. हाँ, फॉर्मेट बिजनेस लेटर वाला फॉर्मेट होगा. आपके कोई कार्ड छपवाते हैं तो पर्सनल है, कि फिर उसका एक फॉर्मेट है. नहीं, सर्कुलर लेटर्स, सर्कुलर लेटर्स क्या होता है, यू हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द, व्हाट इज सर्कुलर लेटर. एनी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन जो कि सर्कुलेटेड इनसाइड द ऑफिस होता है. अ लेटर दैट अनाउंसेज द इंफॉर्मेशन टू अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल इन अ सर्कुलर लेटर इज अ सर्कुलर लेटर. फॉर एग्जाम्पल, छुट्टी का नोटिस है या संडे वर्किंग का नोटिस है, एनी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन विच इज़ इम्पॉर्टेंट विच इज़ रिटन एंड सर्कुलेटेड टू ऑल मेंबर्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, सर्कुलेटेड मतलब हर जगह उसको घुमाया जाता है, वो मेल पे नहीं जाता है, वो हैंड, वो इट इज़ सेंट बाय मेल, बट यू हैव टू एक्नॉलेज कि यू हैव रिसीव दिस लेटर. समटाइम्स क्या होता है, हार्ड कॉपी आती है और सबको उसको साइन करना पड़ता है. Just to announce that, yes, just to inform that, just to acknowledge that we have read the letter and we will do likewise. Okay? So normally it is sent in a hard copy wherein all the members of the organization read that letter and they sign it off. So
पढ़ के उसको साइन किया जाता है. दिस काइंड ऑफ लेटर इज कॉल्ड अ सर्कुलर लेटर. द सेम लेटर इज सर्कुलेटेड टू अ लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल टू कॉरेस्पॉन्ड सम इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लाइक अ चेंज ऑफ एड्रेस, चेंज इन मैनेजमेंट, द रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर एट्सेट्रा. समथिंग विच इज ऑफ वेरी समथिंग विच इज ऑफ अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस वो डाला जाता है सो दैट ऑल द मेंबर्स रीड दैट एंड साइन इट. नाउ एम्प्लॉयमेंट लेटर्स. यस, तो ऑफिस के भीतर अगर लेटर अगर सारे एम्प्लॉय के लिए जारी किया जाए तो उसको कौन सा लेटर बोलेंगे, सर्कुलर या ऑफिशियल? अगर सर्कुलर है तो साइन करना होगा, ऑफिशियल है तो सबके लिए, सबको सबके लिए है तो सबके लिए, सबको मिलेगा मेल पे. ठीक है, अगर साइन करना हुआ तो उसको सर्कुलर लेटर बोलेंगे. अगर सर भी इसमें सर्कुलर लेटर एक ही डलता है, वो हर हर किसी को पढ़ाया जाता है, हार्ड कॉपी में आता है सर्कुलर लेटर, हार्ड कॉपी. लेकिन अभी तो डिजिटल वर्ल्ड है, अब हर चीज तो मेल पे आ जाता है ना. बट इवन देन वी रिप्लाई कि यस थैंक्स एंड वी हैव अंडरस्टूड दिस. अभी तो एवरीथिंग हैज चेंज, बट अर्लियर क्या होता है, सर्कुलर लेटर्स का मतलब भी होता है पूरे ऑफिस में घुमाई जाती है और उसको साइन करना होता है सबको. तो मैम अभी इसका इम्पोर्टेंस होगा जैसे अभी हमेशा है, हमेशा वेदर कितने भी मेल, हाँ सर्कुलर लेटर्स आर इम्पोर्टेंट. नाउ वी कम टू एम्प्लॉयमेंट लेटर्स. एनी लेटर, any letter with respect to the employment process like joining letter, promotion letter, application letter or all etc, resignation letter, joining letter, sab isme dala jata hai aur ye sab aap kahi join karte hain to aap letter dalte hain. So employment letter, you receive a letter, you sign a offer letter, you will get an offer letter. Sabse pehle aapko offer letter milta hai, फिर आप उसको ज्वाइन करते हैं किसी कंपनी को, तो यू ज्वाइन अ सो एम्प्लॉयमेंट प्रोसेस होता है, ज्वाइनिंग लेटर मिलता है, ज्वाइनिंग लेटर आप देते हैं, सबसे पहले आपको ऑफर लेटर आता है, आप उसको पढ़ते हैं, पढ़ के आप टर्म्स एंड कंडीशन समझते हैं, फिर आप साइन करके वो लेटर वापस करते हैं. And when the day when you join, you give a joining letter plus, and when a person wants to resign from the company, वो ऐसे जा सकता नहीं without resignation letter दिए हुए, he writes a resignation letter. So all this will be under employment letters, which starts from receiving an interview letter. एप्लीकेशन लेटर मैम थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा. जैसे ऑफिशियल एप्लीकेशन लेटर ऑफिशियल है, ऑफिशियल हाँ. जैसे मैंने अगर किसी कंपनी में एप्लीकेशन लेटर कि मुझे अलाउ किया जाए, फीस माफ किया जाए या एनीथिंग. अच्छा, ये जो हम लोग ऐसे लिखते हैं इस टाइप के लेटर, दीस ऑल कॉल्ड एप्लीकेशन लेटर्स, यू राइट एन एप्लीकेशन. अच्छा, अगर किसी कंपनी के लिए मैंने अप्लाई किया है अगर लेटर के थ्रू, तो उसको क्या बोलेंगे? That is also business letter. आप किसी और कंपनी में अप्लाई किए हैं, that is a totally business letter. This could not be called application letter. No, no. You are applying in a company, आप application लीजिएगा, फिर आप offer, फिर आप लिखिएगा उसमें cover letter. Ma'am. Of course, आप पहले उसको क्या करेंगे, उसको अप्लाई करेंगे पहले आप. That is also an application letter. You will apply to the company. Then you will support with a resume. उसके बाद आप cover letter डालेंगे आप. Ma'am. Yes. As a manager, if anybody wants its employee, then which type of letter it is? Warning. Okay. Yeah. Warning is memo में आता हूँ. तो आप memo issue करेंगे. किसी को warn करना होता है, किसी को कुछ बात बतानी होती है, किसी को तारीफ ही करनी होती है. तो आप दैट विल बी अंडर मेमो, उसको मेमो इशू किया जाएगा. किसी को वार्निंग मिल रही है ना, दैट इज़ अ डाउनवर्ड, मतलब ऊपर से आता है इशू मेमो, इसलिए कहा जाता है हॉरिजॉन्टल मेमो इज ऑलवेज कमिंग डाउनवर्ड्स, ऊपर से नीचे आता है. वर्टिकल ना मैम? हाँ
डाउनवर्ड, वो नीचे वर्टिकल आता है, मतलब ऊपर से नीचे आ रहा है, राइट। और फिर कवर लेटर्स आता है, ऑल दिस विल बी अंडर एम्प्लॉयमेंट लेटर्स। अब वर्कड आउट सैम्पल्स हैं, टाइप्स ऑफ लेटर्स विद सैम्पल्स। क्वेश्चन सॉल्व भी हमने डाले हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, इट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड। नाउ टाइप्स ऑफ फॉर्मल लेटर्स विद सैम्पल्स। सपोज यू हैव टू राइट अ लेटर, हाउ यू वॉन्टेड टू अपियर। तुमको अगर कहीं चिट्ठी लिखना होता है तो तुम क्या चाहते हो, किस तरह से ये अपियर हो। इट शुड बी क्लियर एंड कंसाइज, मतलब कि क्लियर होना चाहिए, साफ साफ होना चाहिए कि आपके मन में क्या है, वॉट यू वॉन्ट टू राइट। एवरी लेटर शुड हैव क्लैरिटी। दूसरा वर्ड जो आया है कंसाइज, मतलब बहुत ज़्यादा वर्ड्स यूज नहीं किए जाते बिजनेस लेटर में, कम से कम शब्दों में आप डालते हैं। आप किसी के पास टाइम नहीं है आपके लॉन्ग लेटर्स पढ़ने का, डू नॉट राइट लॉन्ग फ्लोइंग सेंटेंसेस, बट मेक योर सेंटेंस एज शॉर्ट एज पॉसिबल। मेक योर इंफॉर्मेशन, गिव द इंफॉर्मेशन इन अ कंसाइज वे, लिमिटेड वर्ड्स यूज एंड कम्प्लीट स्टोरी टोल्ड। दिस इज ऑल अबाउट टेक्निकल राइटिंग। बिजनेस इंग्लिश में आपको बस यही सीखना है किस तरह से बहुत सारी चीज़ों को कम शब्दों में कहा जाए, ठीक है। तो ये लेटर शुड बी क्लियर एंड कंसाइज, इट शुड बी इंटरेस्टिंग एंड ईजिली अंडरस्टैंडेबल। आप लैंग्वेज ऐसा यूज करेंगे दैट इट शुड साउंड इंटरेस्टिंग। आपका सब्जेक्ट लाइन बहुत अच्छा होना चाहिए, ठीक है, एंड ईजिली अंडरस्टैंडेबल। अब इंटेंशनली, अब अगर जान बूझ करके आपने बहुत ऐसे वर्ड्स यूज़ कर लिए हैं जिसका इसका मतलब पढ़ने वालों को डिक्शनरी खोलना पड़े, तो वो लेटर आपको फिर आप कभी चिट्ठी लिखोगे उसको, दे विल नेवर रीड इट, बिकॉज उसको पढ़ेंगे ही नहीं लोग, समझ में नहीं आता क्या लिखा है। तो योर लैंग्वेज शुड बी एज सिंपल एज रिक्वायर्ड सो दैट इट इज़ अंडरस्टैंडेबल। एंड सिंस यू हैव रेड अबाउट लेटर्स, यू आर ऑल्सो फेमिलियर विद इनफॉर्मल एंड फॉर्मल लेटर्स नाउ। Also, you have an idea about informal and formal letters format. Format भी आपको पता हो गया है, अब process आपको भी समझ में आ गया है, parts of a letter भी समझ में आपको आ गया है। Now you will not have problems in writing letters. The only thing which was highlighted here was your letter should be concise. Keep it simple. KIS. Keep it simple. Do not use big words. Do not use words which the person may not understand. Keep it as simple as possible. So we all know that all letters have a pre-specified format. You can choose to write form block style or modified or whatever comes in your mind. Everyone has to write business letters of some type once in their life, or so many times, maybe many times in a day also. So it is important to express the main content of the letter in clear एंड ईजिली अंडरस्टैंडेबल मैनर। इसका दो मीनिंग नहीं हो, अनएम्बिगस मीन्स सब कुछ क्लियर होना चाहिए, कोई डाउटफुल बात नहीं होनी चाहिए। द सॉल्व क्वेश्चंस, अब देयर इज वन गर्ल Ashita Gupta reads the following advertisement published in newspaper. अब ये पढ़ रही है एक advertisement पढ़ रही है newspaper में, ये क्या बता रहा है? Ad in the newspaper. An organization working nationwide to care and help the disabled of all over the country. Join us to make our mission successful. Together we can make a difference. ठीक है, अब ये है एड न्यूज़पेपर में, दिस इज द एड इन द न्यूज़पेपर। यहां से पढ़िए आप, हेल्प द Again posing a problem.
help the disabled, help the disabled. An organization working nationwide, एक organization है जो nationwide work कर रहा है to help and care, to care and help the disabled all over the country. जितने भी disabled persons हैं उनको help करने के लिए work कर रहा है. So join us to make our mission successful. और ये लोगों को invite कर रहा है कि join us to make the mission successful. Together we can make a difference. और ये last line जो है बहुत interesting है कि साथ मिलके हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं. जैसे आज हम देखा ना, साथ ही साथ साथ बढ़ाना. तो कभी सोशल इशू है जिसके लिए ऐड दिया गया है न्यूज़पेपर में कि कम एंड जॉइन द मिशन सो दैट वी कैन टुगेदर वी कैन हेल्प सम डिसेबल्ड पीपल इन आवर कंट्री. टुगेदर वी कैन मेक अ डिफरेंस. मतलब हम लोग मिल जाएंगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, उनकी लाइफ बदल भी सकती है. और ये एड्रेस भी दिया हुआ है, सोसाइटी फॉर द डिजेबल्ड, D12 वसंत विहार, न्यू दिल्ली. सो दिस इज द एड इन द न्यूज़पेपर. ठीक है, ये एड है. अब क्वेश्चन यहाँ से आता है, राइट अ लेटर टू द ऑर्गेनाइजेशन. विच ऑर्गेनाइजेशन? दिस ऑर्गेनाइजेशन. दिस विल बी द इनसाइड एड्रेस. ठीक है, यू राइटिंग टू द सोसाइटी ऑफ द डिजेबल्ड. Write a letter to the organization in about 100 words. Ask for the program you can join to help the disabled. Ask for the information about the ways you can collect the money and donate them. ठीक है, सैम्पल आंसर. Here you can write your address. Please hold on for 2 minutes. और एक एड हम डालते हैं पेपर में कि डिसेबल्ड को मदद करनी चाहिए और पूरे कंट्री वाइड एक कॉल सबके लिए है और उसके लिए आई वॉन्ट पीपल टू हेल्प आउट. तो ये एडवर्टाइजमेंट अगर हम डाल चुके हैं ऑलरेडी तो किस तरह से आप उसको ये एड पेपर में देख करके और फिर आप रिस्पॉन्ड करेंगे, व्हाट विल यू राइट, टेल मी. आप चाहते हैं कहीं ना कहीं तरीके से, किसी न किसी तरीके से आप चाहते हैं मदद करना. ठीक है, लेट मी रीड आउट द लेटर एंड देन यू कैन मेक योर ओन लेटर. अब ये पढ़ के इसको शेयर नहीं करना है हमको, इसको ये पढ़ के आप खुद बनाएंगे अपनी चिट्ठी. ठीक है, इसके पहले क्या रहेगा, एडिट करते हैं हम इसको. ये तो है इनसाइड एड्रेस. ठीक है, आपका एड्रेस कहाँ रहेगा, इसके ऊपर रहेगा, है ना. पहले क्या डालेंगे, What is happening? This is the inside address. पहले अपना एड्रेस डालेंगे. उसके पहले डालेंगे अपना एड्रेस. फिर डेट. Yes, फिर डेट डालेंगे. फिर इनसाइड एड्रेस. हाँ, ठीक है, आप जानते हैं फॉर्मेट. उसके बाद आप सीधे आ जाएंगे सब्जेक्ट. इंक्वायरी अबाउट वेरियस प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज्ड बाय सोसाइटी. ठीक है, क्या क्या प्रोग्राम है आपके सोसाइटी के अंदर में, उसका हमको सारा डिटेल्स चाहिए. देन वाइट स्पेस है, स्पेस लेफ्ट, डियर सर और मैडम, यहाँ के बाद कॉमा. दिस इज इन रिस्पॉन्स टू द एडवर्टाइजमेंट पब्लिश्ड बाय यू इन द टाइम्स ऑफ इंडिया डेटेड 10 February, whatever date you want to put. Okay? I'm a student of class and a philanthropist at heart. Philanthropist word kyun diya gaya? Iska matlab kya hota hai? Matlab you are a lover of mankind. Social worker aap already hain, isliye ki dil se aapko madad karna chahte hain dusron ki.
फिलान्थ्रोपिस्ट इज अ पर्सन हु इज द लवर ऑफ मैनकाइंड, इसको इंसानियत से प्यार है, उसको कहा जाता है फिलान्थ्रोपिस्ट. ठीक है. सो आई एम अ स्टूडेंट ऑफ बी सी ए के यू फर्स्ट सेम सिवेज कॉलेज पटना एंड अ फिलान्थ्रोपिस्ट. मतलब आई लाइक टू वर्क फॉर पीपल, आई लव ह्यूमन, आई लव ह्यूमैनिटी. आई एम एन एक्टिव मेंबर ऑफ द एन जी ओ नेम्ड, अब आप कुछ भी डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, विच हेल्प्स टू एजुकेट द रैग पिकर्स इन द स्लम्स ऑफ द सिटी. तो ये अपने को इंट्रोड्यूस कर रहा है, वो बता रहा है कि वो किस क्लास में पढ़ता है, उसका कैरेक्टर क्या है, और उसने और भी इंक्लूड कर दिया है कि आई वुड लाइक टू, नहीं दैट आई एम एन एक्टिव मेंबर ऑफ एन जी ओ, किसी एन जी ओ में वो काम करता है. और ये एन जी ओ किसके लिए वर्क करता है, जो रैग पिकर्स हैं, जो कचरा उठाने चुनते हैं, जो कचरा उठाते हैं, रैग पिकर्स. रैग मतलब होता है जो पूरा, हाँ, उसको उठा करके स्लम एरियाज, मतलब गरीब, बहुत ही गरीब, जो जो कचरा चुन करके अपना रोजी रोटी कमाता, कैसे भी करता वो बेचारा, तो उसके लिए ये काम करता है ऑलरेडी लड़का. ये कौन है, ये जो वट एवर द हु एवर द जो लिख रही है, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है. आप इतना लिख सकते हैं, आई एम अ स्टूडेंट ऑफ बी सी ए के यू फर्स्ट सेम एंड आई एम अ काइंड हार्टेड पर्सन. और आप स्ट्रेट फिलान्थ्रोपिस्ट ले लीजिए, आई एम अ लवर ऑफ ह्यूमैनिटी, आई वुड लाइक टू इनिशिएट, आप स्टार्ट करना चाहते हैं, आई वुड लाइक टू स्टार्ट टू हेल्प विद डूइंग समथिंग फॉर योर ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, आपको इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है. आप लिखिए, आप इतना ही लिखिए कि आप क्या, आप कौन हैं और आप क्या करना चाहते हैं. हम भी चाहते हैं, आई वॉन्ट टू हेल्प योर ऑर्गेनाइजेशन, फर्स्ट पैराग्राफ. इसमें ऑर्गेनाइजेशन के पास न्यूज़पेपर के थ्रू हम लोग भेजना चाहते हैं मैसेज. हाँ, तो ये न्यूज़पेपर के थ्रू ही ऐड आया है ना, तो आप न्यूज़पेपर को ही भेज रहे हैं. आप यहाँ पर एड्रेस देखिए, क्या एड्रेस है इसका. ठीक है, दिस इज द एड्रेस. मैम, इस एड्रेस पर डायरेक्ट हम लोग एनजीओ को भी तो लिख सकते हैं. आप लिख सकते हैं एनजीओ को भी, आप लिख सकते हैं. ये डायरेक्ट ही लिख रहा है, ये न्यूज पेपर के थ्रू नहीं जा रहा है. दिस इज द पेपर, इन द पेपर दिस वॉज एडवर्टाइज और ये एड्रेस दिया गया था. तो ये एड्रेस न्यूज पेपर से लोग लिया है एंड दे आर राइटिंग डायरेक्टली टू द एनजीओ. I'm now the body of the letter. Having read your advertisement, I would like to know about the various programs that your society runs to help the disabled members of our society. I would like to become a part of any scheme which helps these people. तो किसी भी स्कीम का मैं पार्ट होना चाहती हूँ, इसलिए कि मुझे करना है, हेल्प करना है, और इस वजह से मैं प्रोग्राम आपका मांग रही हूँ, डिटेल्स मांग रहा हूँ. Please let me know about the programs organized by you and also let me know if there is any provision that I can collect money and send it to you as donation for the cause of the disabled. तो मैं किस तरह से मदद करना चाहती हूँ और आप बताइए हमको, मैं क्या कर सकता हूँ और मैं क्या कर सकता हूँ, और क्या ये प्रोविजन है कि मैं मनी कलेक्ट करके आपको भेजूँ. अगर ऐसा है तो मुझे बताइए, मैं ये भी करने को तैयार हूँ. लुकिंग फॉरवर्ड टू योर रिप्लाई. Yours truly, no, here she has written her address. मैंने कहा था yours truly, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज के बाद लोग कभी कभी एड्रेस डालते हैं, कभी नहीं डालते हैं, कभी कॉन्टैक्ट नंबर जानते नहीं, लेकिन ट्रेंड ये है कि लोग कंप्लीट एड्रेस डाल ही देते हैं. Do you understand? Yes, ma'am. Okay. Then हम चाहते हैं आप लोग लिखें इसको. मैंने आपको समझा दिया है, क्वेश्चन भी दे दिया है, कैसे करना चाहते हैं, दैट इज ऑल अप टू यू. ओके मैम, लेट मी सी हाउ मेनी पीपल डू इट करेक्टली. लैंग्वेज आपका होना चाहिए. मैं सैम्पल दिखाती हूँ, मतलब नहीं कि उसको आप नकल करें, बट आई एम गिविंग यू द सैम्पल सो दैट इट कैन हेल्प यू. ठीक है, इफ यू वॉन्ट आई कैन शेयर इट विथ यू इन योर ग्रुप, बट डोंट कॉपी इट वर्ड टू वर्ड, अपने लैंग्वेज यूज करो. ठीक है. यस मैम. मैम, मैम देयर इज लिमिट ऑफ 100 वर्ड्स, सो द लिमिट